हाइड्रोजन को जब हम लोग बर्न करते हैं तो वो पॉपिंग साउंड के साथ जलता है। चलिए हम इसे एक्सपेरिमेंट से देखते हैं। यह है स्टूडेंट्स सल्फ्यूरिक एसिड। इस टेस्ट ट्यूब में डाल देता हूं। इस टेस्ट ट्यूब में मेरे पास है मैग्नीशियम का मेटल। मैं इसे स्टोर कर देता हूं। कुछ देर के लिए मैं इसे यहां पर छोड़ देता हूं। जो हाइड्रोजन गैस जो स्टोर हुआ है उस हाइड्रोजन गैस को जला कर देखते हैं कि कैसा जलता है, क्या पॉपिंग साउंड जलता है। चलिए इसे